तो ये है यहाँ पे बॉक्स हमारे पास में Huawei के Nova 3i का, जहां पर दोस्तों नीचे कुछ और डिटेल्स मेंशन की गई हैं, जहां पर इसने क्लियरली कि ये जो फोन है ये है ब्लू कलर का, 128 GB स्टोरेज दोस्तों मिल जाएगी, जो रैम है वो है 4 GB की। बाकी दोस्तों ज्यादा कुछ है नहीं, पैकेजिंग में टाइम वेस्ट करते हैं दोस्तों, सीधा करते हैं बॉक्स को ओपन। तो यहाँ पे सामने रखा हुआ है हमारे पास फोन, इसको रखते हैं मतलब साइड में। बाकी दोस्तों यहाँ पे होने वाला है कुछ वही भैया बोरिंग सा पेपर वर्क और टूल वगैरह, लेकिन दोस्तों यहाँ पे नीचे आपको मिल जाती है ये USB टू माइक्रो USB केबल चार्जिंग और डेटा सिंकिंग के लिए। साथ में दोस्तों यहाँ पे ये जो चार्जर है इसकी रेटिंग है आउटपुट 5 वोल्ट्स 2 एम्पियर, और यहाँ पे दोस्तों आपको मिलता है साथ में एक बेसिक सेट ईयरफोन्स का यहाँ पे। लेकिन जो मेन हाईलाइट है वो है ये फोन। और अगर हम बात करते हैं इसी फोन के बारे में, तो पहली झलक में जो मुझे चीज पसंद आई है वो है दोस्तों इसका ये कलर, जो कि दिखने में बड़ा ही कूल है, बड़ा ही ट्रेंडी सा लगता है। मैं एक बार स्टिकर को दोस्तों निकाल देता हूं, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि आपको मिलता है बेसिकली कॉम्बिनेशन ब्लू और पर्पल का, जो कि दिखने में बहुत ही इंटरेस्टिंग है। साथ में जो फोन का फ्रेम दोस्तों है वो भी आता है बिल्कुल इसी ग्लॉसी फिनिश के साथ में, जो कि दिखने में बहुत प्रीमियम लगता है। और यहाँ पे इनफैक्ट जो Huawei की ब्रांडिंग है, दोस्तों डिटेल्स है कैमरा के बारे में, वो भी आपको ऐसे हॉरिजॉन्टली स्टैक्ड मिलेंगी, क्योंकि यहाँ पे जो मेन फोकस है वो कैमरा को ही दिया गया है, जहां पे आपको मिलते हैं उसमें टोटल 4 कैमराज। जो पीछे कैमरा कॉम्बिनेशन है वो है 16+2 मेगापिक्सल f2.2 के साथ में, और यहाँ इसमें जो डिस्प्ले है वो है एक 6.3 इंचेस का, और ये आता है उसमें फुल एचडी रेजोल्यूशन के साथ में, और जो एस्पेक्ट रेशियो है वो है 19.5:9 का। तो ये मीडिया कंजम्पशन के लिए दोस्तों एक तरीके से परफेक्ट सा डिवाइस है, जहां पे आपको स्क्रीन बहुत बड़ा और इमर्सिव मिलता है। मजे का दोस्तों ये है कि यहाँ पे जो प्रोसेसर है वो अगर आप जाके देखते हैं दोस्तों, यहाँ पे फोन में तो आपको मिल जाएगी डिटेल्स कि ये है Huawei का लेटेस्ट Kirin 710 प्रोसेसर, और यहाँ पे दोस्तों ये एकदम लेटेस्ट डिजाइन है 12 नैनोमीटर के साथ में। तो ये देखते हैं शायद काफी अच्छा परफॉर्म करना ही चाहिए। बाकी दोस्तों यहाँ पे जो एंड्रॉइड वर्जन मिलता है वो है एंड्रॉइड 8.1। साथ में आपको मिल जाती है यहाँ पे दोस्तों स्टोरेज 113 GB फ्री, टोटल 128 GB में से 4 GB की रैम है ही, और जो सिक्योरिटी पैच है वो है 1 जून का। बाकी आपको शायद आगे अपडेट्स भी मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे बात करते हैं सिक्योरिटी की, तो हमारे पास में ऑप्शन अवेलेबल है फिंगरप्रिंट का और फेस अनलॉक का। मैं जल्दी से फेस अनलॉक को टेस्ट कर लेता हूँ, और हमारा पिन लगाते हैं बहुत ही सिक्योर 1 2 3 4 ओके 5 6 1 2 3 4 5 6 ओके कंटिन्यू अलाउ करते हैं। ये फोन लॉक था, ओके स्लाइड का ऑप्शन है, इसका मतलब शायद मैंने कुछ एक सेटिंग को मिस किया होगा। अगर आप जाएंगे यहाँ पे फेस अनलॉक में और बाद में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे ओके मैंने इसको सीधा डायरेक्ट अनलॉक, आपके पास में ऑप्शन बेसिकली अगर आपको नोटिफिकेशंस देखनी है, बिकॉज ये शायद समझते हैं कि इनका काफी फास्ट है फेस अनलॉक, तो आपके पास में ऑप्शन है कि आप स्लाइड करें या फिर आपको डायरेक्ट अनलॉक का ऑप्शन मिल जाए। अब देखते हैं दोस्तों कितना फास्ट काम करता है। तो मैंने बटन दबाया, इंस्टेंट अनलॉक है, बटन दबाया मतलब लॉक स्क्रीन दोस्तों बीच में आ ही नहीं पा रहा है। जैसे यहाँ पे मेरा फेस अभी सामने नहीं है, जैसे मेरा फेस सामने आएगा ये इंस्टेंट हो गया अनलॉक, और बाकी आपको दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, आप लगा सकते हैं फिंगरप्रिंट वगैरह भी। तो ऐसे में बाकी आप मुझे बताओ कि आपका ज्यादा कन्वीनियंट मेथड दोस्तों कौन सा है फोन को अनलॉक करने का? क्या आपको फिंगरप्रिंट पसंद है, क्या आपको फेस अनलॉक पसंद है? क्या दोस्तों से बात करता हूँ फिजिकल ओवरव्यू की, तो सामने तरफ तो आपको मिलता है ऑलमोस्ट ये बेजललेस स्क्रीन, नीचे यहाँ पे हल्की सी हालांकि चिन्ह है। बाकी दोस्तों ऊपर जो नॉच है उसके अंदर आपको डुअल कैमरा कॉम्बिनेशन मिल रहा है, साथ में दोस्तों है ईयरपीस वगैरह, बाकी कुछ सेंसर्स। यहाँ पे दोस्तों फोन के राइट साइड में है वॉल्यूम रॉकर बटन के साथ में पावर लॉक अनलॉक बटन। ऊपर की तरफ दोस्तों है यहाँ पे आपके लिए सेकेंडरी माइक नॉइस कैंसलेशन को लेके, और यहाँ पे दोस्तों लेफ्ट साइड है उसके अंदर है एक सिम ट्रे, और मेरे ख्याल से ये एक हाइब्रिड सिम ट्रे होनी चाहिए। अगर आपको दिखाता हूँ ओपन करके, तो ये आई बिलीव एक हाइब्रिड स्लॉट ही होगा। तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे बेसिकली आप लगा सकते हैं 2 सिम या फिर 1 सिम और एक एसडी कार्ड, लेकिन मेरे ख्याल से आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, बिकॉज जो स्टोरेज है वो ऑलरेडी 128 GB के, जो कि अपने आप में काफी ज्यादा है। बाकी दोस्तों यहाँ पे नीचे की तरफ एक 3.5mm वाला ऑडियो जैक, साथ में है माइक्रो USB पोर्ट, इसके अलावा है प्राइमरी माइक्रोफोन और स्पीकर ग्रिल। और यहाँ पे अगर आप दोस्तों देख सकते हैं दिव्य नजरों से ग्लास के अंदर झांक के, तो आपको मिल जाएगी 3340 mAh की बैटरी। तो ये है दोस्तों कंप्लीट हिसाब किताब इस फोन का। तो ऐसे में डिजाइन जो है वो डेफिनेटली काफी प्रीमियम है, बिल्ड दोस्तों हाथ में काफी सॉलिड और काफी क्लासी लगती है। और यहाँ पे आप कंप्लीट हिसाब किताब इसी फोन का, जो कि है Huawei का Nova 3i, और यहाँ पे दोस्तों इसकी जो इंडिया में प्राइसिंग है वो है 20,990 रुपए। और इसके अलावा दोस्तों ये जो फोन है ये आपको मिलेगा बिल्कुल मुफ्त, लेकिन ये सिर्फ एक ही है मेरे पास जो मिल जाएगा आप में से किसी एक व्यूअर को। मैं दोस्तों आज से कितने दिन 2 वीक के बाद में, ठीक 14 डेज के बाद में रिजल्ट दोस्तों अनाउंस कर दूंगा अपने ट्विटर के ऊपर, आप जाके वहां पे चेक कर सकते हैं। और पार्टिसिपेट करना बहुत ही ईजी है,
आपको इस वीडियो को लाइक करना है, आपको इस वीडियो को शेयर करना है और आप बाद में बताओ कि आपको इस फोन में क्या अच्छा लगा, क्या आपको इसका कलर पसंद आया या फिर दोस्तों आपके लिए कुछ और इसकी डिमांड हो सकती है। जो आपका मन करे आप सिर्फ एक कमेंट नीचे छोड़ना, ज्यादा करो तो हो जाओगे डिस्क्वालीफाई, लेकिन कुछ भी कहो, कलर मुझे काफी इंटरेस्टिंग लग रहा है। और बाकी दोस्तों आपको सारे ऑप्शन तो मिल ही रहे हैं, फिर चाहे वो फिंगरप्रिंट स्कैनर हो, चाहे वो फेस अनलॉक वगैरह हो। तो ये है Huawei का Nova 3i और ये कलर अगर सब फोन में आने लग जाए ना तो मतलब मजा आ जाए। ब्लू मेरा फेवरेट है, पर्पल इसको थोड़ा सा और